समनिंग जुत्सु पेंदरो बॉक्स लाइट। खुल जाओ सिम सिम, अंदर का माल प्रकट हो। एक यूएसबी है। हाँ, ये क्या बवासीर है। कंट्रोलर भी है, स्मूथ बटन्स, मजा आ गया छूके। वायरलेस लगता है। ओह, यहाँ पे जोड़ना है। अरे भाई, इतनी सारी गेम, मजा आ गया। अगर इसके ऊपर पूरी वीडियो चाहिए तो लाइक और कमेंट कर दो यार।